Hey friends, I'm Sampada Kulkarni, welcomes you in my channel Tech Talks. Today I am giving details about how to make programming very easy. Before moving to the content, I would like to give a brief about what I am going to explain you or what the tips I am going to give you to make programming very easy, so you can focus on the fundamentals. Then you have to learn to ask for the help. You have to put your knowledge into action. Then you have to learn how to code by your own. You can take the help of online coding resources. You can know when to step away and take a break from the code debugging, and you can do more than just read a sample code. These tips will help you to become a good programmer as well as to get out from the fear of the programming. So I would like to request you to subscribe my channel Tech Talks and keep the bell ringing. Let's start with the first tip. What is fundamental? You have to always focus on the fundamentals. Here I am going to explain you why the fundamentals are important and why you have to focus on fundamental. So whenever you think that you don't need to go over the basic, then it's very alarming situation. You have to think again whether really there is no any need to go back for the basics or not, to learn the basic or the fundamental or not, because the fundamentals are very much important. Like in any field, getting a good grasp of the fundamental is critically important. It's very important. Why to achieving the long-term success. Whenever long-term success के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो आपको fundamental का knowledge होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. The information you learn at the beginning of your programming education, let's focus on programming, it will help you or it will allow you to grasp the logic, more complicated topics further along. तो आपको क्या करना है, आपको बेसिक जानना है. इन्फॉर्मेशन यू लर्न एट द बिगिनिंग, आपको ये क्या हेल्प करता है, टू ग्रास्प द लॉजिक ऑफ मोर कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स फर्दर अलॉन्ग, आगे के लिए वो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वी आर सीकिंग द लॉन्ग टर्म सक्सेस. इफ़ यू डोंट लर्न बेसिक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, यू कुड फॉल बिहाइंड इन द फ्यूचर. आगे जाके आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए आपको बेसिक जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. सो इवन इफ़ द फंडामेंटल सीम्स बोरिंग और अनइम्पॉर्टेंट एट फर्स्ट, यू नीड टू रिकॉग्नाइज हाउ इसेंशियल इट इज़ टू लर्न देम. चलो एक सिंपल सा एग्जाम्पल देख लेते हैं. अगर आप चलना सीख रहे हैं एट द बिगिनिंग एट योर चाइल्डहुड, एंड अगर आपको रनिंग डिरेक्टली, नो वन कैन लर्न हाउ टू रन यूजुअली एंड ऑलवेज, एवरी वन लर्न्स हाउ टू वॉक फर्स्ट, विच इज नथिंग बट द फंडामेंटल, एंड आफ्टर गेटिंग हाउ टू वॉक यू कैन गो फर्दर टू रन. द सेम वे हियर ऑल्सो, इफ यू वॉन्ट टू गेन और अचीव द सक्सेस एज अ प्रोग्रामर, यू सपोज टू स्टार्ट learning the fundamentals first, then go forward, ask for help. Knowing when you ask for help is a skill you need throughout in the course of your life. Let's take a general example of your life, not just in your career or a coding career we will focus on. तो अगर आपको कोई भी problem है, कोई भी issue है, you can take a help by asking to someone else. The fact of that matter is you are not going to know everything. ये तो fact है, सभी को सभी के बारे में पता नहीं होता है. तो जो चीज़ें आपको पता नहीं है उसके लिए आपको help लेना कोई
प्रॉब्लमेटिक नहीं हो सकता है. इट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड व्हाट द थिंग्स यू आर नॉट नोइंग. सो यू आर नॉट गोइंग टू नो एवरीथिंग, स्पेशली व्हेन यू आर जस्ट स्टार्टिंग आउट. अगर आप बिगिनिंग में हो तो ज़रूरी नहीं है कि आपको सब चीज़ें आती हो. अगर नहीं आती है तो आपको हेल्प लेना बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है. द फास्टेस्ट एंड ईजिएस्ट वे टू गेन द स्किल्स यू नीड टू हैव फॉर अ सक्सेसफुल कोडिंग करियर इज टू आस्क दोज हु हैव द आंसर्स. अगर आपको पता नहीं है तो कोई बात नहीं है. डोंट हेजिटेट टू आस्क द क्वेरीज, द क्वेश्चंस, वॉट एवर यू आर हैविंग वाइल डेवलपिंग योर कोड और स्टार्ट द प्रोग्रामिंग दोज हु हैव द आंसर्स. आफ्टर यू ट्राई टू फिगर आउट द आंसर टू योर क्वेश्चन ऑन योर ओन, येस ये भी आप कर सकते हो. खुद से ही आप आंसर ढूंढ सकते हो कि अगर जो कुछ इशू आपको आप फेस कर रहे हो उसका आंसर क्या है. और अगर वो आपको वेरीफाई करना है देन बी श्योर टू आस्क समवन एल्स टू चेक योर सॉल्यूशन इज करेक्ट और नॉट. वो आप वेरीफाई कर सकते हो कि आपका सॉल्यूशन करेक्ट है या इनकरेक्ट है. एंड वेदर यू डू इट इन पर्सन और इन और ऑनलाइन, स्पीकिंग टू योर मेंटर और टू योर टीचर एंड लिसनिंग व्हाट दे आर सेइंग इज क्रिटिकल व्हेन यू आर लर्निंग टू बिकम अ कंप्यूटर प्रोग्रामर. ऑब्वियसली यू कैन टेक द हेल्प इन पर्सन और यू कैन टेक द हेल्प ऑनलाइन. इन पर्सन अगर हेल्प आप ले रहे हो तो स्पीकिंग टू योर मेंटर और टू योर टीचर एंड listening to them will help you to go out of the queries whatever you are facing while starting your code. Let's move forward. Now let's understand or let's assume that you are having a basic knowledge with you and now it's time to convert your knowledge into the action. So if you really want to learn to how to code, you need to do more than just read the book and take some notes. वो भी आपको करना है. आपको बेसिक अंडरस्टैंड करने के लिए आपको बुक रीड करना है, आपको खुद के सम नोट्स बनाने हैं, दैट इज़ ओके. बट ये होने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में जाना है दैट यू नीड टू पुट द इंफॉर्मेशन यू आर लर्निंग दैट इनटू द एक्शन. वॉट एवर यू आर लर्नड दैट यू हैव टू कन्वर्ट इनटू एक्शन मीन्स व्हाट थ्योरेटिकल नॉलेज जो आपने अब तक लिया है वो आपको प्रोग्रामिंग में कन्वर्ट करना है. You might be surprised at how something you read can seem so simple until you try to do it for yourself. कैसे है ना, कोई भी चीज़ें अगर हम देखते हैं तो ऐसे लगता है हाँ ये तो बहुत ईजी है. बट whenever you are trying to do that by your own, it may be difficult or it seems difficult for you people whenever you are trying to implement them. जैसे कि हम ये छोटे छोटे रील्स अभी देखते हैं और ऐसे लगता है कि वाह कितना इजी कर रहे हैं ये सब लोग जो ट्रेंडिंग डांसेस होते हैं. बट अगर आप खुद से वो ट्राई करोगे तो इट मे सीम डिफिकल्ट फॉर यू पीपल. फॉर द सेम यू कैन डू द प्रैक्टिस एंड यू विल बी इजी, यू कैन डू द थिंग्स वेरी इजीली आफ्टर डूइंग अ करेक्ट प्रैक्टिस. द सेम वे अगर आपको ईजी लग रहा है तो इम्प्लीमेंट करके देखो. इम्प्लीमेंटेशन के टाइम आपको पता चलेगा कि ये शायद डिफ़िकल्ट हो सकता है और उसी के लिए आपको कंटिन्यूस प्रैक्टिस विल हेल्प यू टू फिगर आउट द इश्यूज. देयरफॉर यू शुड एक्चुअली स्टार्ट कोडिंग एज यू आर एट द लर्निंग लेवल एंड दैट्स वाई यू पुट द इंफॉर्मेशन टू यूज इट इमीजिएटली. दैट इज वॉट एवर इंफॉर्मेशन यू हैव गेन वाइल reading the book or taking some notes, that convert into the program immediately. When you learn by doing, the information will be more likely to stick with you. जैसे ही आप पढ़ के खुद से करके देख रहे हो तो this information, this will help you to be that information with you for forever. And you will never forget the things whatever you have learned right now. Let's move for the next tip, that is coding is art. How to code by your own, that I am going to explain you. तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, we are focusing on the coding by your own. So it might seems old school, but if you really want to succeed in computer programming, especially
If you are seeking a coding career, learning to code by your own is one of the most important skill you can learn. आपको खुद से प्रोग्राम करते आना चाहिए, क्योंकि देखो अगर एक बार आपको कॉपी करने की आदत लग गई फ्रॉम एनी वेयर, देन यू विल ट्राई टू कॉपी द थिंग्स ओनली, यू विल ट्राई टू सर्च द थिंग्स ओनली. सर्चिंग इज ओके, दैट विल गो फॉरवर्ड फॉर द इन द नेक्स्ट लाइफ, हाउ टू यूज द ऑनलाइन रिसोर्सेज एंड ऑल एंड हाउ दे आर हेल्पफुल, दैट इज ओके, बट डोंट डू द प्रोग्राम और डोंट कॉपी द प्रोग्राम एज इट इज. लर्न टू कोड by your own. This will help you to improve the skills of the programming. First of all, it will make you a better coder because you will have to be more intentional. Intentional you have to be while becoming a coder, that you want to become a better coder. You won't be able to run your code halfway through to see if it works or not. See, whenever you are start the programming, you couldn't stop in between halfway to check whether it is working or not. No, after at least performing the thing in the proper way, that is at least taking the input, whether it is giving the whether the taken input is correct or not, that also you supposed to check, and then you have to go forward for the rest of the things. So halfway mein aap chhod nahi sakte ho. इसलिए आपको जो भी करना है बेटर करना है, इंटेंशनली करना है, दैट यू आर गेटिंग द करेक्ट रिजल्ट्स और नॉट. एंड व्हाट बाय डूइंग दिस प्रैक्टिस व्हाट इट विल रिजल्ट इनटू, इट विल रिजल्ट इनटू योर इंक्रीज लेवल ऑफ प्रिसीजन और द करेक्टनेस. आपके कोड का करेक्टनेस भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अगर आप ये प्रैक्टिस फॉलो कर रहे हो तो यू विल गेट द करेक्ट रिजल्ट्स. But learning to code by your own doesn't just improve your skills, it also help you to get a job and jumpstart your coding career. देखो कैसे होता है ना, जैसे ही आप join कर रहे हो IT industry, तो वहाँ पर जो आपको task मिलनी है, जो आपको implement करनी है as a programmer, तो वो कुछ आपको Google पर नहीं मिलेगा, वहाँ पर तो आपको खुद से ही करना है. तो why don't you start to implement your प्रॉब्लम स्टेटमेंट बाई योर ओन. अगर ये आप अभी से प्रैक्टिस कर रहे हो ना, तो इट विल ओपन द डोर ऑफ योर कोडिंग करियर, इट विल हेल्प यू टू गेट अ बेटर जॉब एंड इट विल जम्प स्टार्ट योर कोडिंग करियर एज वेल. सो यहाँ पे भी मैंने हाईलाइट किया है, एम्प्लॉयर्स लुकिंग टू हायर कंप्यूटर प्रोग्रामर्स ऑफन रिक्वायर एप्लीकेंट्स टू टेक अ कोडिंग टेस्ट दैट इन्वॉल्व्स कोडिंग बाई योर ओन. वो आपको आपका नॉलेज टेस्ट करते हैं बाय टेकिंग द कोडिंग टेस्ट एंड इट विल इन्वॉल्व द कोडिंग बाय योर ओन. वो आपको करते आना ही चाहिए. अगर आपको कोडिंग खुद से नहीं आता है, आपने अभी तक ऐसे ही प्रैक्टिस की है कि कॉपी करो और पेस्ट करो, देन यू विल फेल इन दिस कोडिंग टेस्ट एंड यू योर ड्रीम एज अ प्रोग्रामर विल बी broken and it will not help you to enter into the IT industry. So therefore it is essential you have to acquire the programming skill and think like coding is an art. तो आपको इस तरह से सोचना है और आगे जाना है and this will help you to get entry into the IT industry. जैसे कि मैंने अभी लास्ट स्लाइड में बोला कि ऑनलाइन कोडिंग रिसोर्सेस, तो ऑनलाइन कोडिंग रिसोर्सेस प्लेंटी ऑफ द रिसोर्सेस आर available on the internet. Countless resources of the information on the internet, they are available for you. आपको उसका सदुपयोग करना ही है, no doubt, but उसका misuse नहीं करना है. This information can be especially helpful when you are learning how to code, right? आपको कैसे करना है, इसके लिए ये आपको information बहुत ज़्यादा helpful है. Whenever you decide to sign up for a coding bootcamp or simply want to check out free tutorials on YouTube or other streaming services, you can learn a lot about coding by just going online. आपको learn करना है, आपको copy या paste नहीं करना है. There are many resources are available. On my channel also, there are many videos are available which will help you to increase
your confidence while programming. And one of the main benefit of learning this way is that you can find answers you need in many different formats or ways. जैसे कि आपको पता है, अगर आप कोई भी गूगल करते हो कोई भी चीज, तो आपको plenty of links available करके देता है. So there are different formats, different ways are available. आप में से, इसमें से आपको चूज करना है कि आपको कौन सा बेटर अंडरस्टैंड हो रहा है. अदरवाइज इफ वन एक्सप्लेनेशन डजेंट मेक सेंस टू यू, यू कैन ऑलवेज फाइंड अ डिफरेंट एक्सप्लेनेशन एल्सवेयर. चैट जीपीटी भी आपको अभी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है टू सर्च ऑल द थिंग्स. इट विल हेल्प यू वाइल सीकिंग आउट एडिशनल रिसोर्सेस ऑन बिकमिंग अ कंप्यूटर प्रोग्रामर. विल हेल्प यू टू टेक यूर कोडिंग करियर इन द नेक्स्ट लेवल. ऑब्वियसली ये हेल्प लेके आप नेक्स्ट लेवल पे जा सकते हो. बट कीप इन माइंड दैट डोंट कॉपी एंड पेस्ट द कोड एज इट इज, डू इट बाय योर ओन. चलो अभी मान लेते हैं कि आपको बेसिक नॉलेज भी आ गया है, आप फंडामेंटल प्रोग्रामिंग भी करना सीख रहे हैं, अभी आपको आगे जाना है और अगर कुछ इशू आ रहा है तो आपको डीबगिंग भी करते आना चाहिए. सो बिफोर डीबगिंग वन स्टेप यू कैन डू दैट इज ड्राई रन. ड्राई रन विल हेल्प यू टू फिगर आउट द करेक्टनेस ऑफ योर कोड. अगर ये करने के बाद भी आपको कुछ इश्यूज अगर आपकी कोड में आ रहे हैं और वो आपको समझ में नहीं आ रहे हैं, तो डीबगिंग विल हेल्प यू टू फाइंड आउट द थिंग्स दैट आर गेटिंग और डूइंग रॉन्गली इन योर प्रोग्राम. सो बट द डीबगिंग कैन बी वन ऑफ द मोस्ट फ्रस्ट्रेटिंग प्रोसेस व्हेन यू आर लर्निंग हाउ टू कोड. आफ्टर ऑल इट कैन टेक आवर्स टू फाइंड अ बग. डीबग क्या करता है, आपके प्रोग्राम की बग और एरर जो है वो फाइंड करने में मदद करता है. सो इट कैन टेक आवर्स टू फाइंड अ बग एंड यू कैन इजीली लूज योर सेंस ऑफ टाइम व्हेन यू आर ट्राइंग टू फिक्स द प्रॉब्लम. तो वैसे नहीं करना है हमें. तो क्या करना है, दिस कैन लीड यू टू फीलिंग ओवरवेल्म और स्ट्रेस. आपको ऐसे भी फीलिंग आ सकती है और आप बीच में ही ये छोड़ सकते हो. तो ऐसे नहीं करना है, आपको थोड़ा सा ब्रेक लेना है. यू हैव टू टेक अ ब्रेक, वी कैन से या किटकैट ब्रेक. आपको छोटा सा ब्रेक लेना है और आपको आगे जाना है. ट्राई डूइंग समथिंग यू फाइंड एंजॉयबल. लाइक आपके ब्रेक में आप थोड़ा सा, अगर आपको इंटरेस्ट है रीडिंग कर सकते हो, कुकिंग में इंटरेस्ट है तो कुकिंग कर सकते हो, एक्सरसाइजिंग में इंटरेस्ट है तो वो कर सकते हो. आई जस्ट वॉन्ट टू से दैट कि आपको यहाँ से डीबगिंग में अगर आपको फ्रस्ट्रेटेड लग रहा है, स्ट्रेस लग रहा है, तो यू जस्ट टेक अ ब्रेक, डू द थिंग्स वॉट एवर यू वुड लाइक टू डू and then return back to complete your task. Taking this step will allow you to clear your mind enough to go back to the bug with a renewed sense of focus. आप उस पर focus करके bug find out कर सकते हो. तो आपको ये करते आना चाहिए while debugging when to take a break from code debugging. And the last one, do more than just read a sample code. अगर आपके पास सैम्पल कोड है तो आपको जस्ट वो रीड नहीं करना है. सो अगेन, टू बिकम अ सक्सेसफुल कोडर, डू मोर देन जस्ट रीड अ सैम्पल कोड. सो व्हेन यू गेट योर हैंड्स ऑन सैम्पल कोड, अगर आपको अभी पता चल रहा है कि मैं एक सैम्पल कोड, छोटा सा कोड है, मैं कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, तो इट्स ईजी टू जस्ट रीड थ्रू इट एंड थिंक यू हैव एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट्स गोइंग ऑन. बट when you are really want to become a computer programmer, you are going to have to take this as a further step. अभी sample code करना है, वो read करना है, वो understand करना है, अब बस हो गया. आपको आगे जाना है, next step पे जाना है और you should actually run the code and tinker with it to figure out how it truly works. Now what I want to say here, program हो गया है, आपको वो execute करके देखना है, आपको उसके साथ खेलना है. जैसे कि डिफरेंट टेस्ट केसेस देने हैं आपको आपकी प्रोग्राम को एज इनपुट एंड यू हैव टू फिगर आउट हाउ इट ट्रूली वर्क्स फॉर डिफरेंट टेस्ट केसेस. डिफरेंट टेस्ट केसेस आपको देखना है वेदर योर प्रोग्राम इज गिविंग द करेक्ट रिजल्ट फॉर ऑल डिफरेंट टेस्ट केसेस और नॉट. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको प्रोग्राम तो करना ही है बाई योर ओन, उसको आपको एग्जीक्यूट करके देखना है. आपको ये भी सोचना है कि कौन कौन सी यहाँ पे टेस्ट केसेस हो सकती है विच विल हेल्प यू टू
check the correctness of your code, whether your code is giving the correct results or not. This is much more effective way to learn than simple reading through the code. आपको कोड बिल्कुल भी रीड नहीं करना है, आपको रीड करना है while understanding the thing. बट वो होने के बाद आपको खुद से वो रन करके देखना है, आपको उसके साथ खेलना है कि whether it is giving the correct results or not by giving different test cases. And remember, being able to read the code is not the same as understanding it. इसलिए आपको उसको एग्जीक्यूट करके डिफरेंट टेस्ट केसेस आजमाने हैं. टू स्टार्ट अ सक्सेसफुल कोडिंग करियर यू नीड टू कल्टिवेट अ डीप लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग, राइट? अंडरस्टैंडिंग आपको होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड प्लेइंग अराउंड विथ द सैम्पल कोड इज अ ग्रेट वे टू डू दैट. और वो आप कल्टिवेट कैसे कर सकते हो? प्लेइंग अराउंड विथ द सैम्पल कोड वाइल एग्जीक्यूटिंग इट. So let's take a review whatever we have learned till now. So you supposed to learn the fundamentals and why they are important that we have seen. आपको help लेना है. अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो you can take the help with the person who knows the thing better than you. आपके पास अभी knowledge है, वो आपको action में convert करना है. That is आपको आपका program खुद से करना है by understanding that coding is an art. आपको आपका प्रोग्राम करते टाइम भी फिर से कोई हेल्प लेना है, then you can take the help from the online coding resources. But keep in mind that don't copy and paste the code as it is. Do it by your own. After performing program, implementing program by your own, if any bug are there and while debugging, if you are feeling frustrated, then take a break, do the actions what you would like to do, get fresh mood and then again restart working to find out the bug in your code. आपको वो फिर से start करना है. And आपको successful coder होने के लिए सबसे पहले आपको एक अच्छा प्रोग्रामर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. आपको सिंपल और सैम्पल कोड करना है खुद से और वो एग्जीक्यूट करके उसके साथ डिफरेंट टेस्ट केसेस लेके उसके साथ टिंकर करना है, खेलना है, जस्ट टू चेक वेदर योर प्रोग्राम इज गिविंग द करेक्ट रिजल्ट्स और नॉट. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड ऑल द टिप्स टू बिकम द गुड प्रोग्रामर और how to make programming as much as easier. If you like the content and the video, please like the video, subscribe my channel Tech Talks and do not forget to share it with your friends.